हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं आपके लिए फिर एक नई वीडियो लेकर आया हूँ। आइए स्टार में क्या फॉल्ट है ये चीज़ बताते हैं। देखिए, जो भोगबो के जो पंचर बनाया है, जो भोगबो के जो पंचर बना है, यहीं से लीकेज है। इससे देखिए बहुत तेज़ी से निकल रहा है। इसको अंदर से खोल के हम रिपेयर करेंगे। देखिए किस तरीके से रिपेयर करेंगे। पहले इसको खल्ली से हम निशान लगाएंगे। सारा बत्ती को जमूरा से निकालेंगे। देख सकते हैं कितना फटा हुआ है। बीट तोड़ेंगे। खड़ा रहिए। दोनों साइड का बीट टूट गया है। लीवर से पहले टायर को खोलेंगे। बिल्कुल आसानी से खोलेंगे। धीरे करके खोलेंगे। बिल्कुल आसान है खोलना। और लीवर को लगा फंसाएंगे। बिल्कुल आसानी से टायर को बाहर निकालेंगे लीवर से फंसा फंसा। धीरे धीरे करके खोलेंगे। टायर बाहर निकल गया है। टायर में पहले गुटका लगाएंगे। यहाँ पे बत्ती फंसा हुआ अंदर से। देखिए अंदर से भी फटा हुआ है। देख रहे हैं दो दो को फटा हुआ है। ये ड्रिल मशीन है। अब घिसेंगे इसी से टायर को। घिसे टायर को घिसेंगे अच्छे से। घिसेंगे कि पैच अच्छे से चिपक जाए। आप देख सकते हैं ड्रिल मशीन से अच्छे से घिसा गया है। हमने अच्छे से रगड़ लिया है। ये ओमनी कंपनी का सोल्यूशन है। अब लगाएंगे सोल्यूशन को। चारों पट्टी लगाएंगे जहाँ जहाँ घिसे हैं। अच्छे से लग गया है। अब इसको थोड़ा देर के लिए सूखने के लिए छोड़ देते हैं क्योंकि अच्छे से सूख गया है। ये पैच साटेंगे A2 पहले। अच्छे से चिपकाएंगे इसको। ऊपर वाला जो चिमकी उसको कबारेंगे। फिर ओमनी का सोल्यूशन ऊपर से थोड़ा सा लगाएंगे। कंपनी का पैच लगाएंगे फिर ऊपर से। बिल्कुल आसानी से चिपकाएंगे। अच्छे से पैच सटना चाहिए। अच्छे से बैठाएंगे। ये रोलर है। पैच को दाबेंगे रोलर से। चारों पट्टी दाबेंगे पैच से। ये पैच अच्छा से चिपक जाना चाहिए। पैच को अच्छे से हमने चिपका लिया है। ऊपर से थोड़ा सा हम फेविक्विक डालेंगे इस पर। टायर का बुरादा थोड़ा डालेंगे ऊपर से। अच्छे से बुरादा डालेंगे फिर ऊपर से फेविक्विक डालेंगे। अब इसको थोड़ा सा चिमकी लेके इसको दाबेंगे कुछ देर।
अच्छे से चिपक गया है। तो चलिए टायर को फिट करते हैं। बिल्कुल आसानी से फिट करेंगे। अब टायर लीवर से टायर को बैठाएंगे बिल्कुल आसानी से। धीरे धीरे करके बैठाएंगे। टायर फिट हो गया है। अब इसमें हवा डालेंगे। इसका 35 पॉइंट प्रेशर डाले हैं। चलिए जहां हमने रिपेयर किया था उसको चेक करते हैं। देखिए बिल्कुल ठीक है, थोड़ा सा भी लीकेज नहीं है। इसी तरीके से ट्यूबलेस टायर बनाया जाता है साइड वाला पंचर। बिल्कुल ठीक है। अब बताइए मेरा वीडियो कैसा लगा, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।